गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल एसडी ब्लॉग्स। तो गुड मॉर्निंग आप सभी को दिल से। तो अभी बज रहा है सुबह का 7:30। तो अब मुझे ड्यूटी पे निकलना है। मैं सुबह सुबह आज इसलिए उठ गया हूँ। तो चेक द साउंड भाई साहब, आज कौन है मेरे घर पे। R15 आ गया मेरे घर पे। आज मैं बहुत खुश हूँ। 3 साल बाद मेरा ड्रीम सक्सेस हो गया। कल ही मैंने गाड़ी खरीद लिया था, तो रात हो गया इसलिए मैंने वीडियो नहीं डाला था। तो आज सुबह सुबह मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो आप सभी को मिल जाएगा शाम तक। तो वीडियो लास्ट तक देखिए। सिनेमेटिक वीडियो आप लोगों को दिखाऊंगा और गोप्रो लगा के उसका टेस्ट ड्राइव करूँगा, कैसा लगता है सब कुछ फीडबैक दूंगा। तो वीडियो लास्ट तक देखिए। तो चलिए